यूट्यूब चैनल विद हेल्थ एंड ब्यूटी टिप्स बाय कशिश। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। डेली की तरह आज मैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का नुस्खा लेकर आई हूँ जो सर्दियों के लिए भी बहुत मौसर है और दूसरे सीज़न के लिए भी, कि आप किस तरह से अपने दिमाग को एक हेल्थी रख सकते हैं और सर्दियों के मौसम में नज़ला ज़ुकाम से आप बच सकते हैं। वीडियो की तरफ जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरी डेली की आने वाली वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। अब हम वीडियो की तरफ चलते हैं। हमें इसके लिए सिर्फ़ और सिर्फ 3 चीज़ों की ज़रूरत होगी। ठीक है, आपको फर्स्ट लेना होगा हनी यानी कि शहद। ठीक है, आपने खालिश शहद लेना है 1.5 पाव। ठीक है, आपने शहद लेनी है और आपको 1 पाव अंजीर चाहिए होगी। ठीक है, खुश्क अंजीर लेनी है आपने, और उसके बाद आपको मगज़ बादाम चाहिए होंगे 100 ग्राम। ठीक है, ये सब चीज़ें हमने लेकर बारी बारी ये शहद के अंदर आपने डाल देनी है। ठीक है, आपने इसमें डाल देनी है, ये आपने इसमें अंजीर भी डालनी है। ठीक है, ये डालकर आपने इसको 3 दिन के लिए धूप में रख देना है और बाद में सुबह फजर की नमाज के बाद आपने इसको इस तरह से यूज़ करना है कि आपने 1 अंजीर लेकर उसके साथ आपने 2 बादाम लेने हैं और 1 चम्मच शहद का। ठीक है, ये हमने अच्छी तरह से चबाने हैं। चबाने के बाद हमने 1 कप नीम गर्म दूध का लेना है और 1 घंटे तक कुछ खाना पीना नहीं है। तो इंशाल्लाह आपको इससे बहुत फ़ायदा होगा और सर्दी से भी बचाव होगा और आपकी स्किन भी बहुत शाइन करेगी और फ्रेश होगी। मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। वीडियो देखने का शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।